Hello everyone, myself Samarth Singh, again in front of you people in order to bring out the next lecture in our economic series. That is a wonderful and a very helpful initiative of Udaan IAS. Achha. To be more specific, in the last of the classes, what we majorly had done is that we had discussed regarding NBFCs to some extent, है ना? NBFCs के ऊपर हमने थोड़ा बहुत बात किया था, ठीक है? And rest we'll be doing in the today's class. What I told you regarding NBFC is that when we are considering the banking sector में majorly what is happening, that is we are mainly driven by the demand deposits and all those kind of things, है ना? That is the only difference that I had majorly told you, that how you can majorly differentiate between NBFC as well as the banking sector was the main criteria of your demand deposit. That is, NBFC can never have demand deposits. Check. Whereas if I'm talking about, that is, banking sector, maybe we are having demand deposit. That is, whenever you will be demanding the money, the bank has to pay you. But same of the thing is not going with what? That is NBFC. So very first of the thing that you majorly had to understand. Now see, when I'm talking about, that is, the types of the NBFCs that had been out there, hai na? So what I will be doing is that I will be discussing regarding few of the NBFCs. ठीक, कुछ आपके साथ मैं NBFCs बताऊंगा. उसके बाद टुडे व्हाट वी विल बी डूइंग इज दैट वी विल बी डिस्कसिंग NBFCs एंड बैंकिंग में डिफरेंस टू अ मेजर एक्सटेंट, है ना? बहुत बड़े एक्सटेंट पे हम लोग क्या एक बार दोनों में डिफरेंस देखेंगे, किसमें? दैट इज बोथ इन NBFCs एज वेल एज व्हाट, एज वेल एज योर बैंकिंग सेक्टर में व्हाट इज द डिफरेंस. नाउ सी, so if I'm starting with that is non-banking financial institutions that I have told you in the last of the class, theek hai, bank non-banking financial institution, that is those of the institution that are just not banks. And when I'm talking about NBFCs are only a part of this entire of the non-banking financial institutions. Okay, there are a lot other kind of non-banking financial institution that obviously we will be discussing over the period of time. Okay, kya kya hum discuss karenge? We will be discussing regarding your primary dealers as well. Primary dealers पे क्या बहुत सारे question आए हुए हैं, ठीक है? तो इस पर क्या थोड़ा सा एक बार discuss करेंगे कि भैया की बहुत सारे picture exam में, ठीक है, primary dealers पे sometimes the questions are being asked. So we will be discussing regarding your primary dealers. And in primary dealers, okay, we will be having a bit of discussion. Now, when I'm talking about non-banking financial companies, it is one of the type of what? That is non-banking financial institution. That is very first thing that you have to understand. Now, when I'm saying that is different of the types of the NBFCs that could be out there, I am saying that is NBFCs D. I will tell you what is D. Okay, NBFCs ND. Okay, and number third of the thing is housing finance companies. Housing फाइनेंस कंपनीज. ठीक, तो देखो यार, एनबीएफसी डी का मतलब है, दैट इज एनबीएफसी डी मींस दैट इज दीज आर डिपॉजिट टेकिंग व्हाट, एनबीएफसीज, दीज आर डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसीज. While if I'm talking about NBFC ND का मतलब है, NBFC ND majorly means these are non-deposit taking. So what is the meaning of deposit taking as well as non-deposit taking is that if the people are depositing their money in NBFCs, ठीक, then I will be saying that is those of the NBFCs will be called as what? क्या? That is deposit taking NBFCs. In those NBFCs in which the people are not depositing their money, so they will be called as non-depositing. ठीक, अच्छा, एक चीज ध्यान रखना, even if I am saying that is people are depositing money, so that doesn't mean that that will come under the criteria of demand deposits. ठीक है, जैसे अगर मैं बात करूंगा, आप क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल यू आर डिपॉजिटिंग इन FD, मान लो यू आर डिपॉजिटिंग इन FD, सो FD में क्या होता है, आपका अकाउंट में बैलेंस फिक्स हो गया, सो दैट इज नॉट योर डिमांड डिपॉजिट, दैट इज योर फिक्स्ड डिपॉजिट. ठीक है, दैट इज योर फिक्स्ड डिपॉजिट. ठीक, सो जस्ट बिकॉज यू आर डिपॉजिटिंग इन NBFC, दैट डजंट मीन दैट यू आर लायबल टू गेट at your demand. So NBFC's deposit taking are also can not maintaining any demand deposit accounts. That the first thing that you have to understand. Okay, next of the thing that could be possible out there is housing finance companies. ठीक है, housing finance companies will be out there, है ना? So I will be giving you certain of the examples of NBFCs as well. And when I am saying that, you please see, that is LIC housing banks.
ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनीज, दैट इज फॉर एग्जांपल IFCI, ठीक है, चोलामंडल फाइनेंस सर्विसेज, दीज आर व्हाट, दीज आर एग्जांपल ऑफ योर NBFCs, ठीक। टू बी मोर स्पेसिफिक, ये जो LIC हाउसिंग फाइनेंस होगा दैट विल बी योर, ठीक है, एज वेल एज योर इंफ्रा फाइनेंस कंपनीज, ठीक है। दीज टू विल बी व्हाट, दीज टू आई विल बी सेइंग दैट दीज आर समवॉट योर डिपॉजिट टेकिंग NBFCs, योर डिपॉजिट टेकिंग NBFCs, वाइल योर चोलामंडल फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है, विल नॉट बी योर डिपॉजिट टेकिंग NBFCs। सो आई विल बी सेइंग दैट दीज आर नॉन डिपॉजिट टेकिंग NBFCs, ठीक। आई होप यू हैव बीन एबल टू अंडरस्टैंड दैट वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन डिपॉजिट टेकिंग NBFCs एज वेल एज द नॉन डिपॉजिट टेकिंग NBFCs। नाउ सी, नाउ वॉट आई विल बी डूइंग इज दैट राइट नाउ आई विल बी गोइंग टू डिस्कस अ डिफरेंस बिटवीन योर बैंक्स एंड द NBFCs, के दोनों के बीच में क्या करेंगे कि डिफरेंस देखते हैं कि भैया है क्या क्या चीजें, है ना। अच्छा, सो वेन आई एम टॉकिंग अबाउट दैट, दैट इज द वेरी फर्स्ट ऑफ द थिंग दैट इज आउट देयर, दैट इज अनलाइक बैंक्स NBFCs कैन नॉट एक्सेप्ट डिमांड डिपॉजिट्स। दिस पॉइंट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, क्या कि भैया आपका जैसे बैंक डिमांड डिपॉजिट लेता है, NBFCs आर नॉट लाइबल टू टेक डिमांड डिपॉजिट, दैट फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर, ठीक, दैट इज द मेजर वन, ठीक है, ये तो सबसे मेजर वाला डिफरेंस है, मेजर डिफरेंस। नाउ सी, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द नंबर सेकेंड ऑफ द पॉइंट इज दैट अनलाइक बैंक्स NBFCs डू नॉट फॉर्म द पार्ट ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम एंड कैन नॉट इशूज द चेक्स ड्रॉन ऑन ऑन इटसेल्फ, ठीक है। ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन होता है कि वेदर NBFCs आर द पार्ट ऑफ द पेमेंट एंड द सेटलमेंट सिस्टम, ठीक है, सो एंड कैन नॉट इशू द चेक्स ड्रॉन ऑन इटसेल्फ, ठीक है। सो पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, जैसे हम क्या, बैंकिंग सेक्टर इज अ पार्ट ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, ठीक है। NBFCs के थ्रू आप ट्रांजेक्शन्स, मतलब ऐसे पेमेंट एंड सेटलमेंट वाली ट्रांजेक्शन्स नहीं करते हैं, ठीक है। यू आर मेजरली क्या, कंसंट्रेटिंग दैट एंटायर ऑफ द थिंग इन द बैंकिंग सेक्टर ओनली, ठीक है, फॉर मेकिंग एनी काइंड ऑफ पेमेंट, ठीक है, फॉर मेकिंग, जैसे आप क्या दूध खरीदने गए तो आप क्या करते हैं, UPI करते हैं, दैट इज पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, ठीक है। यू आर डूइंग द पेमेंट, यू आर सेटलिंग योर बैलेंसेज एंड ऑल दोस काइंड ऑफ स्टफ, ठीक है। सो एज अ रिजल्ट ऑफ दैट, दैट इज NBFCs आर नॉट फॉर्म ऑफ क्या, पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, एंड हेंस कैन नॉट इशू चेक्स ड्रॉन ऑन इटसेल्फ। सो बैंक्स कैन इशू चेक्स व्हाइल NBFCs आर नॉट लायबल टू इशू चेक्स। सो NBFCs, ठीक है, विल नॉट बी इशूइंग चेक्स, ठीक है, नॉट लायबल टू इशू चेक्स। This point that you have to understand. Now see, third point I am saying that is deposit insurance facility is not available to investors, depositors in NBFCs. ठीक, अच्छा, एक चीज मैं बताता हूँ आपको कि whenever I am talking about the banking sector ना, ठीक है, so banking sector में DICGC, ठीक है, if I am talking about banking sector में DICGC, that is Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation, Deposit इंश्योरेंस एंड क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन, हर अकाउंट में जो भी बैंक में बना हुआ है, ठीक है, उसका 5 लाख का इंश्योरेंस करता है, 5 लाख रुपीज इंश्योरेंस। एंड रिसेंटली अराउंड क्या, वन और टू ईयर बैक, ठीक है, दिस लिमिट हैड बीन रेज फ्रॉम 1 लाख टू 5 लाख बाय द फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। तो पहले कितना था, अगर फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम सेइंग दैट इज यू हैव डिपॉजिटेड 7 लाख रुपीज इन योर बैंक अकाउंट, ठीक, इवन इफ द बैंक डिफॉल्ट, बैंक क्या हो गया, कंगाल हो गया, देन ऑल्सो आपको 7 लाख में से 5 लाख रुपए पूरा मिलेगा, ठीक है। सो अप टू 5 लाख रुपीज, ठीक है, अप टू 5 लाख रुपीज, वॉट इज हैपनिंग दैट इज योर अमाउंट विल बी सिक्योर्ड, आपका कहीं पैसा नहीं गया अगर आपका बैंक डूब भी जाता है, एबल टू अंडरस्टैंड, ठीक। अच्छा, इफ आई एम सेइंग दैट इज रिसेंटली दिस लिमिट हैज बीन रेज्ड बाय द फाइनेंस मिनिस्टर फ्रॉम 1 लाख टू 5 लाख, ठीक है, ठीक। तो जब 1 लाख से 5 लाख ये लिमिट रेज हुई थी, क्यों हुआ था, यूजुअली वी आर सेइंग दैट इज इन ऑर्डर टू एनहांस द कॉन्फिडेंस ऑफ द पीपल इन द बैंकिंग सेक्टर, है ना। सो दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट इज इन ऑर्डर टू एनहांस द कॉन्फिडेंस इन द बैंकिंग सेक्टर, कि भैया आप ज्यादा से ज्यादा पैसा अपने बैंक में डालें,
ठीक है, उसके लिए क्या किया गवर्नमेंट सरकार हिंद ने, क्या बोल दिया, क्या भारत सरकार ने कि भैया ये देखो अगर आपका पैसा डूब भी जाता है तो 5 लाख तक तो मैं ही दे दूंगा आपको, ठीक है, तो डरने की कोई बात नहीं। फॉर एग्जाम्पल 5 लाख से, फॉर एग्जाम्पल 5 लाख का इंश्योरेंस, तो आपका 3 लाख तक का पैसा बैंक में पड़ा है, एंड सपोज दैट इज योर बैंक हो गया कंगाल, योर बैंक बिकम्स बैंक करप्ट, ठीक है, बिल्कुल कंगाली पे हो गया, ठीक, तो आपको 3 का 3 लाख रुपए मिल जाएगा बिकॉज लिमिट इज 5 लाख रुपीज, ठीक। सो दिस पॉइंट यू हैव टू रिमेंबर। नाउ सी, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज एनबीएफसीज आर नॉट रिक्वायर्ड टू मेंटेन रिजर्व रेशियोज प्रिस्क्राइब बाय द आरबीआई। ठीक, आई टोल्ड यू दैट इन द लास्ट ऑफ द क्लास, दैट इन प्रीवियस ऑफ द क्लासेस, दैट इज बैंक्स आर रिक्वायर्ड टू मेंटेन कैश रिजर्व रेशियो एंड स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो, दैट इज सीआरआर एंड एसएलआर। ठीक, आई टोल्ड यू सीआरआर वॉज अराउंड 4.5% के आसपास एंड एसएलआर का अपर लिमिट हमने सेट किया क्या 40% से ऊपर नहीं जाएगा, बट राइट नाउ इट इज अराउंड 18%। ठीक है, सो दीज हैव बीन व्हाट, दीज हैव बीन द क्राइटेरियाज दैट आर आउट देयर इन व्हाट, इन योर बैंकिंग सेक्टर, दैट इज यू हैव टू मेंटेन दिस मच सीआरआर एंड एसएलआर, बट एनबीएफसीज के ऊपर दीज रिस्ट्रिक्शंस आर नॉट देयर, सो दे आर नॉट लायबल टू मेंटेन व्हाट, दैट इज सीआरआर एंड एसएलआर, सो दैट थिंग यू हैव टू रिमेंबर। नाउ सी द नेक्स्ट पॉइंट आई एम सेइंग इज दैट, ठीक है, द नेक्स्ट पॉइंट इज बैंक्स आर रेगुलेटेड अंडर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, वेयर एज एनबीएफसीज आर रेगुलेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 1956 और द कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2019। ठीक है, सो इफ आई एम टॉकिंग अबाउट दिस एंटायर द थिंग, ये क्या बोल रहा है कि भैया बैंक्स क्या है, बैंक्स आपके बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1949 से दे आर क्या गेटिंग रेगुलेटेड, वेयर एज इफ आई एम टॉकिंग अबाउट एनबीएफसीज, एनबीएफसीज आर रेगुलेटेड अंडर व्हाट, दैट इज कंपनीज एक्ट ऑफ 1956 और द कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2019। ठीक, अच्छा, सी द नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट व्हाट इट इज सेइंग, दैट इज फॉरेन इन्वेस्टमेंट अलाउड इज अप टू 74% फॉर प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, बट दिस लिमिट फॉर द एनबीएफसी इज अप टू व्हाट, दैट इज 100%। ठीक, दैट इज इफ यू वांट टू इन्वेस्ट इन द बैंकिंग सेक्टर 100% एफडीआई इज अलाउड। ठीक है, 100% एफडीआई इज अलाउड। ठीक, व्हाट इज एफडीआई, दैट इज फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। ठीक है, अगर कोई करना चाहता है इन्वेस्टमेंट, ठीक है, दे कैन डू दैट, बट एनबीएफसी में कंप्लीट ओनरशिप इज नॉट अलाउड फ्रॉम द आउटसाइड। ठीक है, सो एफडीआई कितना ही परमिटेड है, ओनली 74% एफडीआई इज परमिटेड इन व्हाट, इन योर एनबीएफसीज। एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं पिछला वाला जितना हमने किया, क्या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, ठीक है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज आर पार्ट ऑफ व्हाट, दैट इज नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, दे कैन बी ऑफ मल्टीपल टाइप्स, दे कैन बी डिपॉजिट टेकिंग, दे कैन बी नॉन डिपॉजिट टेकिंग, दे कैन बी हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज। ठीक, वॉट आर द मेजर ऑफ द डिफरेंसेज, नंबर फर्स्ट ऑफ द डिफरेंस वॉज दैट दे आर क्या टेकिंग द एनबीएफसीज आर नॉट लाइबल टू टेक द डिमांड डिपॉजिट्स, बट बैंक्स आर लाइबल टू टेक द डिमांड डिपॉजिट्स। ठीक, एनबीएफसीज आर नॉट पार्ट ऑफ क्या पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, वेयर एज बैंक्स आर पार्ट ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम। ठीक है, एनबीएफसीज कैन नॉट इशू चेक्स, वेयर एज बैंक्स कैन इशू चेक्स एंड ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग। ठीक है, डीआईसीजीसी दैट इज डिपॉजिट इंश्योरेंस क्रेडिट एंड गारंटी कॉरपोरेशन। ठीक है, इट सिक्योर्स दैट इज अप टू 5 लाख रुपीज इज ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज सिक्योर्ड इन द बैंकिंग सेक्टर, वेयर एज देर इज नो सच काइंड ऑफ इंश्योरेंस दैट इज अवेलेबल टू यू इन योर एनबीएफसीज। ठीक, बैंक्स आर रिक्वायर्ड टू मेंटेन द रिक्वायर्ड रिजर्व रेशो, दैट इज एसएलआर एंड सीआरआर, वेयर एनबीएफसीज आर नॉट रिक्वायर्ड टू मेंटेन दोज ऑफ द रेशोज। ठीक, बैंक्स आर रेगुलेटेड अंडर द बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, वेयर एज एनबीएफसीज आर रेगुलेटेड अंडर वॉट, दैट इज कंपनीज एक्ट, है ना। सो दिस थिंग यू हैव टू रिमेंबर। और एक पॉइंट और रह गया, दैट इज एफडीआई वाला, दैट इज एनबीएफसीज में वॉट, एनबीएफसीज में अप टू 74% एफडीआई इज परमिटेड, वेयर एज इन योर बैंकिंग सेक्टर 100% एफडीआई इज परमिटेड, है ना। आज की क्लास के लिए इतना ही करेंगे, रेस्ट विल बी डूइंग इन द नेक्स्ट ऑफ द क्लास। एक यूपीएससी का क्वेश्चन देख लेते हैं आपके साथ, है ना। अगली क्लास में वी विल बी डिस्कसिंग रिगार्डिंग व्हाट दैट इज लिक्विडिटी क्राइसिस इन द एनबीएफसी। ठीक है, क्या हो रहा है इसमें। अच्छा, आसान सा क्वेश्चन है यूपीएससी 2016 का। ठीक है, बहुत आसान टुच्चा सा क्वेश्चन है। आई टोल्ड यू रिगार्डिंग क्या मुद्रा। ठीक है, मुद्रा बैंक्स में आई वाज टीचिंग यू, आई टोल्ड यू रिगार्डिंग व्हाट इज मुद्रा। मुद्रा में आई टोल्ड यू रिगार्डिंग 3 ऑफ द कैटेगरीज ऑफ द लोन, दैट इज शिशु, किशोर, तरुण, 0 to 50,000, 50,000 टू 5 लाख, 5 लाख टू 10 लाख, एंड 10 लाख वॉज द लिमिट। वाई इट वॉज डन, इट वॉज मेजरली फॉर वॉट, दैट इज एमएसएमई एंड ऑल दोज काइंड ऑफ सेक्टर्स। ठीक, सो व्हाट इज दिस प्रधानमंत्री मुद्रा योजना इज एम्ड एट,
ठीक है, ये ब्रिंगिंग है, ब्रिंगिंग द स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स इनटू फॉर्मल डिसीजन फॉर्मल फाइनेंशियल सिस्टम, यस ठीक है, यही तो था फॉर स्मॉल एंटरप्रेन्योर, जो छोटी छोटी इंडस्ट्रीज थी, एमएसएमई सेक्टर, दैट इज व्हाट आई हैव टोल्ड यू, प्रोवाइडिंग लोन्स टू पुअर, टेक फूड टू पुअर फार्मर्स फॉर कल्टिवेटिंग पर्टिकुलर क्रॉप्स, नो, प्रोवाइडिंग पेंशन टू द ओल्ड एंड डिस्टिट्यूट पर्सन, नो, फंडिंग द वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व इन प्रमोशन एंड स्किल डेवलपमेंट, नो, दिस इज ऑल्सो नॉट द केस. सो आंसर इज योर ए ऑप्शन, ठीक है, दैट इज यू हैव टू रिमेंबर, ठीक है, यूपीएससी 2016 का क्वेश्चन है, बहुत टुच्चा सा क्वेश्चन है, ऑप्शन ए, ठीक. और जैसे मैं आपसे हमेशा एक छोटी सी अपील करता हूँ, इस बार भी सेम अपील करूंगा, क्या, ठीक, अपील ये है क्या कि प्लीज डू लाइक शेयर सब्सक्राइब, उड़ाना ही इसका चैनल, बिकॉज दैट थिंग हेल्प्स अस टू कीप मोटिवेटेड, स्प्रेड द वीडियो अमंग योर फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव्स पार्टनर्स, है ना, एंड प्लीज टेक अवर गुड वर्ड विद देम, ठीक. अच्छा, एंड इफ यू ऑब्वियसली इफ यू वॉन्ट टू कनेक्ट विद मी ऑन द टेलीग्राम ग्रुप, यू कैन कनेक्ट विद मी, ठीक है, ऑन माई टेलीग्राम ग्रुप, दैट इज सैमी 2908 इज माई टेलीग्राम ग्रुप, प्लीज ज्वाइन इफ यू वॉन्ट, दैट इज देयर लॉट ऑफ पीपल हु आर आउट देयर हु आर पार्ट ऑफ इट, ठीक. सो दैट्स इट जस्ट वी विल बी डूइंग इन द नेक्स्ट ऑफ द क्लास. और जैसे मैं हमेशा क्लास एंड करता हूँ, कैसे, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मेरी क्लास देखते रहिए. Why? Because UPSC is not a game of IQ, it is a game of EQ. चलो, बाय बाय बच्चा, see you in the next class. Bye.